भी यही लगता है कि पक्षी को मारना पाप है? हाँ, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यदि आपको लगता है पक्षी को मारना पाप है, तो आखिर पाप क्यों है और कैसे आपको लगता है? और पाप नहीं है तो क्यों नहीं है, ये मैं आपको बताऊंगा। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। पक्षियों को मारना पाप बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, आप ये समझ रहे हो कि पक्षी को मारना बिल्कुल भी कतई ही पाप नहीं है, तो आप शायद गलत हो। उन पक्षियों को मारना पाप है जो पक्षी अक्सर आपको झुंड में दिखे और बहुत ही अच्छा रहता हो, उस पक्षी को मारना पाप है। पर यदि पक्षी कोई झुंड में ना दिखे और वो अकेला अकेला बैठता हो, तो फिर उस पक्षी को मारना कोई पाप नहीं है। तो आप उस पक्षी को मार सकते हो। और यदि आप झुंड में हुए अच्छे पक्षी को मारते हो तो पाप की श्रेणी में आ जाता है। तो आपके मन में ये भी सवाल उठता होगा कि पक्षी को मारकर खाना या फिर कुछ ऐसे वस्तु यानी कि मुर्गी हो गई, कुछ चिकन, ऐसी वस्तु खाना पाप है? तो ये पाप नहीं है, क्योंकि भगवान ने ही दिया हुआ एक वरदान है हमारे लिए। तो इसे हम पाप कैसे समझ सकते हैं? और भगवद गीता में जो लिखा गया है कि पक्षियों को, किसी भी जीव को मारना पाप है, तो पाप है। पर पाप किसी दुखी हुए पक्षी को मारना बिल्कुल भी पाप नहीं है। क्योंकि आपकी जानकारी के लिए ये बता दूं कि पक्षी अमर होते हैं और उनकी कभी मृत्यु नहीं होती। ये जानकर आपको हैरानी होगी कि पक्षियों की अकालन मृत्यु नहीं हो सकती, क्योंकि जैसे हमारे इंसानों में 100 बरस के बाद, अभी तो 70 बरस ही जीता है आदमी, तो ठीक इसी प्रकार हमारी मृत्यु होती है, उस प्रकार पक्षी की मृत्यु नहीं होती। और जब तक नहीं होती, वो कोई दवा या फिर किसी बिजली की दोनों तारों को नहीं टकराता, तब तक पक्षी की मृत्यु नहीं होती। एक किसी वस्तु पर दवा छिड़क दी हो और वो खा लेता है पक्षी, तो फिर उसकी मृत्यु हो जाती है। और तो मेरे कहने का मतलब ये है कि हम इंसानों जैसी पक्षियों की मृत्यु नहीं होती। तो इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यार, हम इंसान 70 बरस तक जीते हैं, फिर भी हमारे जीवन को ऐसे कष्ट मिलते हैं, ऐसी ताड़नाएं मिलती हैं कि यार कोई तो अपने जीवन को स्वयं ही नष्ट कर लेता है। तो क्या आपको पता है, पक्षी भी एक हमारे जैसा ही जीव है। उसके जीवन में कितनी तकलीफें आती होगी ये तो आपको पता ही होगा, क्योंकि यार तकलीफ किसी को भी नहीं छोड़ती है। फिर वो
चाहे इंसान हो या कोई पक्षी, तो किसी को भी तकलीफ नहीं छोड़ती है भाई। वो ये नहीं देखती कि सामने वाला कौन है, इंसान है या पशु है या पक्षी है। तकलीफें हर किसी को आती है भाई। ठीक इसी प्रकार पक्षी के जीवन में भी बहुत सारी दिक्कतें आती है भाई। रात में भाई अपनी जानकारी के लिए बता दूं तो पक्षी रात में ना तो सोता है भाई। हाँ, आपने पक्षी को सोते हुए देखा है, उसी पक्षी को सोते हुए देखा होगा भाई जो किसी का भी डर नहीं रखता हो भाई। तो वो ही पक्षी सो सकता है भाई, बाकी सभी तो डरते रहते हैं यार, पल पल डरते रहते हैं, तो नहीं सोते हैं भाई। ज्यादातर पक्षी गांव में ही सोते हुए दिखेंगे भाई आपको, पर जंगल के पक्षी ना तो सोते हैं रात में और ना ही दिन में भाई। तो आप समझ सकते हो कि यार भाई उनके जीवन में आखिर इतनी तकलीफें होगी, और बारिश के मौसम में भी बहुत ही ज्यादा तकलीफ होती है उन्हें। बहुत ही बहुत ज्यादा तकलीफें होती है। तो यार ऐसे पक्षी को मारना कहाँ पाप हुआ भाई। तो इसीलिए मैंने बताया था कि पक्षी को मारना ना ही पाप है और ना ही पुण्य, ये एक सम्मान है भाई। पाप भी करता है आदमी और पुण्य भी, तो इसे मारना ना कोई पाप हुआ और ना ही पुण्य। अभी मैं ये आपको बताऊंगा कि यदि पक्षियों को कोई तकलीफ ही नहीं होती और ना ही कुछ दुख दर्द होता, तो भगवान ने शिकारी भी नहीं बनाए होते भाई। तो भगवान ने शिकारी भी नहीं बनाए होते भाई। तो भगवान ने इनके दुख दर्द को देखकर ही शिकारी बनाए होंगे भाई। तो यही भगवान की लीलाएं है भाई। तो आपको अच्छी तरह से समझ आया होगा ये वीडियो देखने के बाद। धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। और आपकी इसी तरह से कोई जिज्ञासा आपके मन में हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। पाप से रिलेटेड और पुण्य से रिलेटेड, भूतों से रिलेटेड और किसी भी तरह से रिलेटेड मैं आपको जवाब दे दूंगा कि आखिर पुण्य क्या है और पाप क्या। तो मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह से आपको